जल्दी दो, पांडा बबलू को तो बांधना पड़ा है। उछलते बहुत है ना, इनका प्यार बहुत खतरनाक होता है। फटाफट दो, कौन सी चॉकलेट है? बबलू को मिली, पांडा का दो, कैच कराओ। और कैच करानी थी वो, और पांडा तेरे नीचे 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 यार, गधेड़ा नीचे गिरी है वो रही। हाँ ये पकड़। अब रॉक्सी और राधा को दो, राधा ने तो उठा के ले ली रॉक्सी को। और वाह, रॉक्सी इधर का जा रही बेटू। अच्छा यहाँ बैठ के खाएगी, और राधा देखना तू कहाँ बैठ के खा रही बेटा, वहाँ बैठ के खा रही है। कालू मम्मा बाहर गया, अभी तक नहीं आया, अपने एक्स गर्लफ्रेंड के साथ घूम रहा है। पांडा ने तो खा भी ली, हिप्पोपोटामस अभी खा रहा है छोटी पूछ के साथ। आ गया कालू मम्मा, मम्मी मैं आपकी तरफ से दे रहा हूँ इसको, ये ले बेटा खा ले। कहाँ जाके खाएगा? और वहाँ बैठ के खाएगा गधेड़ा। ये कालू मम्मा का बिस्तर है पूरा, देखो क्या हालत बना दी। थैंक यू फॉर वॉचिंग, शेयर फॉर एनिमल्स, सब्सक्राइब करके जाना, एकदम फ्री है।